सब्सक्राइब कीजिए सरकारी एग्जाम यूट्यूब चैनल को और इस बेल आइकन को दबाइए ताकि आप पा सकें सभी गवर्नमेंट जॉब और एडमिट कार्ड की अपडेट सबसे पहले। हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है सरकारी एग्जाम यूट्यूब चैनल में। और दोस्तों, मैं रचित एक बार फिर से हाजिर हूँ आप सभी के सामने एक नए टॉपिक और एक नई अपडेट के साथ। दोस्तों, सबसे पहले आज हम बात करेंगे अपने आज के टॉपिक के बारे में। जैसा कि हमारा आज का टॉपिक है रेलवे ग्रुप डी एग्जाम डेट 2018। जी हाँ दोस्तों, जो भी कैंडिडेट आप में से जो भी कैंडिडेट 62,907 पोस्ट जिसमें ग्रुप डी की वैकेंसी निकली थी अभी फिलहाल में रेलवे में, उसके लिए अप्लाई किया है, तो उन्हें अब इंतजार है अपने एग्जाम डेट और एडमिट कार्ड का कि कब होगा उनका एग्जाम और कब आएगा उनका एडमिट कार्ड। तो दोस्तों, इसी के रिगार्डिंग पूरी डिटेल आज के इस वीडियो में आपके सामने लेकर के आए हैं। और जैसा कि पिछले दिनों में आपने कई सारे न्यूज देखे होंगे वायरल होते हुए कि जिसमें आपको एग्जाम डेट और एडमिट कार्ड की सूचना दी जा रही थी कि इस दिन आपका एग्जाम डेट है, जुलाई में है, अगस्त में है, और आपके एडमिट कार्ड की अल्फाबेटिकल आपका एडमिट कार्ड आएगा, आपका एग्जाम डेट अल्फाबेटिकल डेट वाइज पड़ेगा। और अभी आपने आज सुबह से फिर देखा, आज सुबह से एक न्यूज वायरल हो रही है, आपकी एक पेपर की कटिंग वायरल हो रही है कि आपकी 12 अगस्त से यहाँ पे आपकी परीक्षा होनी है ग्रुप डी की, और 5 चरणों में परीक्षा होनी है। आपने कई सारे वीडियोस के माध्यम से इसे देखा होगा और कई सारे सोशल मीडिया पे आपने ये फोटो वायरल देखी होगी। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपके सामने उसकी डिटेल लेकर के आए हैं कि वो खबर क्या है, सच है या झूठ है। एग्जाम डेट डिक्लेयर उसमें लिखा हुआ है कि 5 चरण में परीक्षा होगी, तो उसकी पूरी सच्चाई क्या है अभी, क्योंकि अभी भी ऑफिशियल पर किसी भी तरह का कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन अवेलेबल नहीं है, यहाँ पे कोई सूचना जारी नहीं की गई है। तो दोस्तों, अब ये जो खबर छप रही है कि आपका 5 चरणों में परीक्षा होगी और इसका 12 अगस्त से इसका एग्जाम है, तो क्या है इसकी पूरी डिटेल और क्या है इसकी पूरी सच्चाई आज की इस वीडियो में अभी आप देखेंगे। तो दोस्तों, इस वीडियो को पूरा देखिएगा, एकदम अंतिम तक देखिएगा ताकि आपको पूरी डिटेल मालूम चल सके। तो फ्रेंड्स, आइए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इस खबर की पूरी सच्चाई। अब मिलेगी सभी को सरकारी जॉब। विजिट कीजिए अभी sarkariexam.com। दोस्तों, आज के टॉपिक की तरफ आगे बढ़ने से पहले एक बार फिर से आप सभी को बता दें कि आपका रेलवे ग्रुप डी एडमिट कार्ड 2018 सबसे पहले आप डाउनलोड कर सकते हैं sarkariexam.com से। जी हाँ दोस्तों, अपना रेलवे ग्रुप डी एडमिट कार्ड 2018 डाउनलोड करने के लिए आपको सबसे पहले अपने ब्राउजर पे sarkariexam.com ओपन करना है। इसके बाद जब आप यहाँ पे आएंगे तो आपको यहाँ पे रेलवे ग्रुप डी एडमिट कार्ड 2018 की एक लिंक दिख रही है। यहाँ पे बॉक्स में, इस बॉक्स पे आपको क्लिक करना है। रेलवे ग्रुप डी एडमिट कार्ड के बॉक्स पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आप आ जाएंगे रेलवे ग्रुप डी एडमिट कार्ड 2018 के पेज पे, जहाँ पे आप जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है ब्रेकिंग न्यूज रेलवे ग्रुप डी टेंटेटिव एग्जाम डेट डिक्लेयर सबसे पहले sarkariexam.com पर। जी हाँ दोस्तों, और इस पेज पे आने के बाद आप पूरी डिटेल यहाँ से चेक कर सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पे जैसा कि हम आपको एक दिखा रहे हैं, यहाँ पे आपको न्यूज पेपर कटिंग भी लगी हुई है जहाँ पे लिखा है 5 चरणों में होगी रेलवे ग्रुप डी की परीक्षा। अभी इसको पूरी डिटेल हम आपको इस वीडियो में दिखाएंगे। अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए दोस्तों रेलवे ग्रुप डी एडमिट कार्ड के पेज पे आने के बाद आपको सबसे नीचे यहाँ पे आना है इंपॉर्टेंट लिंक के सेक्शन में, जहाँ पे आपको आपके एडमिट कार्ड की लिंक मिल जाएगी। जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे लिंक दी गई है और आपका एडमिट कार्ड अवेलेबल होते ही सबसे पहले अपडेट आपको मिल जाएगी और आप सबसे पहले अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं sarkariexam.com से। और इसी के साथ ही फ्रेंड्स आपको बता दें कि आपके रेलवे ग्रुप डी एडमिट कार्ड की तैयारी के लिए यहाँ पे प्रीवियस ईयर पेपर और सिलेबस भी दिए हुए हैं, और इसी के साथ ही साथ आप रेलवे ग्रुप डी और एआरपी एग्जाम के लिए यहाँ से मॉक टेस्ट की प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अपने ग्रुप डी एग्जाम के लिए आप मॉक टेस्ट की प्रैक्टिस कर सकते हैं। 3 जून 2018 को इसका पेपर होना है, तो फटाफट से इसका रजिस्ट्रेशन कर लीजिए ताकि आप अपने रेलवे एग्जाम की प्रिपरेशन कर सकें और अपनी तैयारी को और बेहतर और सॉलिड बना सकें। और इसी के साथ ही दोस्तों आइए आगे बढ़ते हैं और चलते हैं अपने आज के टॉपिक की तरफ। दोस्तों, आज के टॉपिक को बताने के लिए मैं आपको सबसे पहले लेकर के आए हैं हिंदुस्तान पेपर की खबर में। जैसा कि आपको बता दें 30 मई 2018 का ये पेपर है, बरेली एडिशन का ये पेपर है। और हाँ दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ पे पूरी डिटेल यहाँ से चेक कर सकते हैं। यहाँ पे आपने कई सारे वीडियोस के माध्यम से और मैंने बताया आपको कई सारे सोशल मीडिया पे आपने ये न्यूज़ देखी होगी। आपको एक बार इस न्यूज़ का पूरा प्रारूप दिखा देते हैं, पूरा फॉर्मेट दिखा देते हैं कि क्या लिखा है इस न्यूज़ में और क्या इसकी डिटेल है। दोस्तों, अगर हम इस न्यूज़ की बात करेंगे तो आप जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ 5 चरणों में होगी रेलवे ग्रुप डी की परीक्षा। और यहाँ पे अगर इसके मेन मुद्दे की बात करें, अगर यहाँ पे मेन टॉपिक की बात करें तो यहाँ पे लिखा है नाम के आधार पर परीक्षा कार्यक्रम 12 अगस्त, 18 अगस्त, 26 अगस्त, 9 सितंबर, 16 सितंबर। मतलब दोस्तों, ये आपको 1 महीने 4 दिन का बता रहे हैं कि अगर इस खबर की सच्चाई को माने कि 12 अगस्त से
16 सितंबर के बीच ये पेपर होना है। और यहाँ पे अगर और भी मेन टॉपिक की बात करें तो यहाँ लिखा है परीक्षा केंद्र के आसपास रहेंगी खुफिया टीमें, 10 दिन पहले एडमिट कार्ड। और यहाँ पे तीसरा पॉइंट लिखा है रिश्वत मांगे तो करे फोन। मतलब दोस्तों अगर इस खबर की सच्चाई को हम अगर जाने, इस खबर की अगर सच्चाई को माने और अगर इस खबर को मान लेते हैं तो यहाँ पे इसका मतलब कि 12 अगस्त से 16 सितंबर के बीच आपका एग्जाम होना है और परीक्षा केंद्र के पास आसपास खुफिया टीमें रहेंगी और 10 दिन पहले आपके एडमिट कार्ड आने की संभावनाएं हैं। मतलब लगभग 2 या 3 अगस्त से आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा। तो दोस्तों अब ये मुद्दा, अब आज का हमारा सवाल कि ये खबर सच है या झूठ है, तो दोस्तों इस मुद्दे पे आपको बता दें, इस सवाल पे आपको बता दें कि अभी भी ऑफिशियली कुछ भी डेट अनाउंस नहीं की गई है। यहाँ पे किसी भी तरह की कोई ऑफिशियल जानकारी अवेलेबल नहीं है। ऑफिशियली यहाँ पे एग्जाम डेट और एडमिट कार्ड की कोई सूचना जारी नहीं की गई है। दोस्तों और रही बात इस खबर को सच मानने की या झूठ मानने की, तो आपको बता दें कि हम इस खबर को ना ही सच कह रहे हैं ना ही झूठ कह रहे हैं। आप इस खबर को एक टेंटेटिव डेट मान सकते हैं, लेकिन हाँ 100% कंफर्म ये न्यूज़ नहीं है और इस पे आप भरोसा एकदम 100% नहीं कर सकते। तो दोस्तों जैसा कि अभी आपने देखा, हमने आपको बताया कि रेलवे ग्रुप डी एग्जाम डेट 2018 से संबंधित जो ये आपकी जो न्यूज़ वायरल हो रही है, आपकी जो हिंदुस्तान लाइव की जो ये न्यूज़ है कि आपका 5 चरणों में परीक्षा होगी और इसका 12 अगस्त से इसका पेपर है। तो दोस्तों अभी ये कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन अवेलेबल नहीं होने के कारण हम इसको एक टेंटेटिव न्यूज़ मान सकते हैं। और जैसा कि मैंने आप सभी से वादा किया था और दावा भी किया था कि इसकी अपडेट आपको सबसे पहले सरकारीएग्जाम.com के द्वारा लग जाएगी। तो दोस्तों आप इसकी ऑथेंटिक रिपोर्ट जानने के लिए, ऑथेंटिक डिटेल जानने के लिए और एक सच्ची डेट जानने के लिए कि कब है आपका एग्जाम डेट और कब से आप डाउनलोड कर सकेंगे एडमिट कार्ड, इसकी अपडेट का प्रोसेस मैंने आपको इस वीडियो में पूरा बता दिया। और इसी के साथ ही दोस्तों इसकी ऑथेंटिक डिटेल के लिए, इसकी पूरी सच्ची डिटेल के लिए और पक्की खबर के लिए जुड़े रहे हमारे साथ सरकारी एग्जाम यूट्यूब चैनल पे और लगातार विजिट करते रहे सरकारीएग्जाम.com। तो दोस्तों इसी के साथ ही अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो सबसे पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और हाँ दोस्तों, अगर आप हमारा वीडियो पहली बार देख रहे हैं, हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं, तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में नोटिफिकेशन बेल का जो घंटे वाला आइकन है उसे भी दबा दीजिए ताकि आपको सभी डिटेल और सभी अपडेट मिल सके सबसे पहले। आज के लिए दोस्तों इतना ही, फिर मिलते हैं नई अपडेट नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।